नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बैंगन भाजी। इसे बनाने के लिए हम बैंगन लेंगे, उसमें इस तरह से ऑयल लगा देंगे और इसके बाद गैस पे इसे पकने के लिए लगा देंगे। जब ये पक जाएगा, इसके छिलके को इस तरीके से उतार लेंगे। इसे छिलके उतारने के बाद इसे इस तरीके से कट कर लेंगे और अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद एक फ्राइंग पैन में अजवाइन, जीरा, नमक, लहसुन, मिर्च और प्याज डाल के उसे भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें टमाटर डाल देंगे। फिर एक तरफ हम दही में मिर्च मसाला, नमक, जीरा पाउडर, सौंफ पाउडर आदि मिला के इस हमने जो भूजा था उसमें इसमें डाल देंगे। भूनने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे, थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देंगे। जब ये पक जाएगा तो इसमें हम मटर डाल देंगे। फिर उसके बाद थोड़ी देर चलाने के बाद इसमें हमने जो बैंगन मैश किया था इसमें डाल देंगे और डालने के बाद इसे थोड़ी देर अच्छे तरीके से मिला देंगे और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तैयार है हमारी रेसिपी और ऊपर से आप धनिया पत्ती डाल सकते हैं। और खाइए और बताइए आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती है। आगे और ढेर सारी रेसिपीज़ जानने के लिए हमें सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।